एक बार की बात है। जंगल में एक बाघ और एक बिल्ली बहुत अच्छे दोस्त थे। एक दिन बाघ ने घमंड से कहा, बिल्ली, तू तो छोटी सी है, मैं जंगल का राजा हूं। बिल्ली मुस्कुराई और बोली, अच्छा, चलो देखते हैं कौन चूहा पहले पकड़ता है। दोनों झाड़ियों के पीछे छिप गए। थोड़ी देर बाद एक छोटा सा चूहा बाहर आया। उसने बाघ को देखा और डर के मारे सीधा भागा और जाकर बिल्ली की गोद में कूद गया। बाघ हैरान होकर बोला, अरे, ये तो चीटिंग है। बिल्ली ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नहीं बाघ भाई, ये चीटिंग नहीं, ये दिमाग है। यह सुनकर बाघ जोर से हंस पड़ा और बोला, ठीक है गुरुजी, लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।